Class 1 students, your next subjects GK. Take out your GK book and GK copy. Chapter 17, page number 21. Students, ये चैप्टर हम बुक में करवा दिए हैं. साउंड ऑफ एनिमल्स ये हम बुक में करवा दिए हैं. ये तुम लोग का रिवीजन क्लास कराएंगे आज जीके का. तुम लोग सभी को ये अपना अपना जीके कॉपी निकालो और आज का डेट दो कॉपी में, और जो हम बोल रहे हैं वो कॉपी में उतार के करो. फर्स्ट नंबर, हु ट्रम्प्स. हु ट्रम्प्स आंसर होगा एलिफेंट. ELEPHANT एलिफेंट. सभी को अपना कॉपी में लिखो. सेकेंड नंबर, हु म्यू. हु म्यू आंसर होगा कैट. थर्ड नंबर, हु बार्क्स आंसर होगा डॉग. फोर्थ नंबर, हु रोड्स आंसर लायन. फाइव नंबर, हु थ्रिप्स आंसर स्पैरो. सिक्स नंबर, हु कैटर्स आंसर मंकी. सेवन नंबर, हु हिस आंसर स्नेक. एट नंबर, हु मूव्स आंसर काउ. ये जो क्वेश्चन और ये आंसर सभी को अपना अपना जीके कॉपी निकाल के आज का डेट दे के जीके कॉपी में लिखो.